हाय गाइस, वेलकम टू डे 140। गाइस देखिए, राम और श्याम। गाइस देखिए, दोनों को ट्रेन कर दिया। गाइस ये श्याम को मैंने ट्रेन करा था। आ जाओ, ये दो गाइस, श्याम आ गया उंगली पे। ये श्याम की ट्रेनिंग थी। जाओ जाओ, वापस जाओ। ये श्याम गया, अब राम की बारी। आ जाओ राम। ये राम आया। देखो गाइस, जाओ वापस राम, जाओ। ये राम गया। गाइस वीडियो पसंद आए वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। गाइस एक चीज़ देखो, श्याम के सिर पे देखो नए बाल आने लगे फिर से। गाइस ये खा लेता है, ये राम खा लेता है। श्याम इसकी पूंछ खा लेता है और श्याम राम की पूंछ खा लेता है और राम उसके सिर के बाल खा जाता है। देखो ये रहा गाइस, राम कितना मोटा सा है। भाग गया भाग गया भाग गया। गग अब देखेंगे, देखो कितने क्यूट लग रहे हैं। अब गिर गया, गलती से गिर गया, गलती से गिर गया। नहीं नहीं, सॉरी सॉरी गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग। जगह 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 नहीं जाओ। जगह जगह नहीं, उंगली में नहीं। एक मिनट रुकना गाइस, इसको नीचे उतार दूँ। उतर तो जा भैया, मेरे भाई। चल।